हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल आर के अनबॉक्सिंग। आज मैं आपके लिए जिग्मा का हीटर लाया हूं। जो यह हीटर गर्म और ठंडी हवा दोनों दे सकता है। इस हीटर की ऑनलाइन कीमत 923 रुपये है। अगर आपको ये जिग्मा का हीटर परचेस करना है तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप इसे वहां से आसानी से परचेस कर सकते हो। तो फ्रेंड, यह हीटर काफ़ी अच्छा है जो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊँगा। तो फ्रेंड, वीडियो को ज़्यादा बड़ी ना करते हो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, ये हमारा जिग्मा का हीटर का बॉक्स है जिसे मैं जल्दी से ओपन करता हूँ।
आप इस हीटर को ऑन करते हुए कहीं भी छू सकते हो, लेकिन आपको कहीं करंट नहीं मिलेगा। और यह मोटर को कम या ज़्यादा करने के लिए दे रखा है। फ्रेंड्स, ये हीटर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। क्या आपको ये हीटर पसंद आया? मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना।